पर मैं पिंग अभी नहीं आ रही, भूखी नहीं आ रही। हलवा कर लो। चल भाई चल बढ़ा दे चल चल भाई चल चल भाई चल ए बाचू दी चल भाई का जब चल बच्चों एक आपको भी ट्रैक्टर जा रहा है। वो छोटा का वो 100% छोटा का बैंड का छोटा का वो छोटा का इंडोला बना रखा है तो भाई ये छोटा का ए वो देख कितना भाग रहा लीक छोटा का भाई ये करेगा वो हरकत या तो दोनों तरफ बजाओगे उसको जब पूरा पटाखा वो वे टकरे आगे दोनों बैठ गए दोनों बैठ गए। हाँ हलवाई आओ वैसे वैसा करना गोले 3 को क्यों चला रखा बढ़िया बड़ा वो पुल के 1 किलोमीटर आ रहा एक आ रहा भाई वो पीछे को वो निकाल में चलो जा चलो भाई चल वो लोटे साइड में लगा दे वो आ रहा हो भाई सब आ रहा हो देखिए सामने चल रहा है सब मंगाऊंगा प्लेट वाले मंगाऊंगा आ लिया चल बेटे चलो चलो चले चल सोनू चल चल बेटे चल बेटे चल शेर बेटे और सारी बात वही अब क्या देख कितना दे रहा आज करो चल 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 बेटे वो लड़की करो जा अब बढ़िया चला वो हां भाई नहीं रहने तो नहीं हां तब भी हल्का कर लो हल्का कर लो हल्का भाई खेड़ा है भाई भाई पैसा तो साल भर की मेहनत तो एकदम मारे भाई साल भर से चल रही फिराई आने वाले सबरा बैठे देख ले भी इसके बोलते ये दूसरे की जगह है क्यों नहीं रुकता भाई साहब क्या होगा मयंक मर गया वो मर गया वो मर बेटे रिपोर्ट बनाया था नंबर बना वीडियो लगाओगे हाँ अरे वीडियो बना पर कर ले तो